तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, बहुत होंगे, बम बात होंगे। तो आज का वीडियो बड़े इंटरेस्टिंग और प्यारे होने वाली है। तो आज मैं मिलाता हूँ आप लोगों को दो छोटी छोटी नन्हे से कैट के साथ। तो माशाल्लाह से ये देख सकते हो, माशाल्लाह ये हमारे पास ये दो मेहमान आए हुए हैं। तो सुबह जैसे मैं काम पे आया हूँ तो ये इधर बैठे हुए थे हमारे इधर अंदर गोदाम में। तो मैंने जैसे दुकान खोली है तो इसको शदीद भूख लगी हुई थी। तो फिर मैंने बिस्कुट दूध वगैरह लेके आया हूँ इसके लिए। तो इसका पेट अभी फुल हो गया है माशाल्लाह से। चेक करो माशाल्लाह, यहाँ भी चेक करो कितनी खूबसूरत है, दोनों बिल्कुल एक जैसे है। तो अभी ये रिलैक्स हो रहा है इधर धूप पे बैठे हुए, क्योंकि वो आज बड़ी सर्दी लग रही थी, ठंड लग रही थी, अंदर तो बाहर आया। अभी ये धूप पे इधर बैठे हुए हैं तो मैंने बोला चलो इसके साथ आज वीडियो बना लेते हैं, क्योंकि बड़े खूबसूरत है। तो मुझे तो इसके आगे बड़े प्यारे लग रहे हैं। इसके आगे चेक करो, ये माशाल्लाह माशाल्लाह दोनों एक जैसे है। तो आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में लाजमी बताना है कि आप लोगों को ये कैसे लगी। तो आप लोग बोलते होंगे कि उमर भाई आजकल आपकी व्लॉग बड़े कम आ रहा है। तो आजकल थोड़ा मसरूफियात है, इस वजह से व्लॉग कम आ रहा है, क्योंकि आजकल मैं काम में बड़ा मसरूफ़ होता हूँ। सुबह 7 बजे काम पे आता हूँ तो रात को 7 बजे जाता हूँ, इस वजह से व्लॉग नहीं बन पाती। तो अभी बाकी कोशिश करेंगे, अभी ये छोटे छोटे नन्हे नन्हे प्यारे प्यारे कैड के साथ मिलाते हैं आप लोगों को। तो माशाल्लाह से बड़े खूबसूरत है ये। अभी ये धूप पे बिल्कुल रिलैक्स हो गया है, अभी ये बिल्कुल सो गया आराम से, क्योंकि अंदर गर्मी थी बड़ी। तो क्योंकि अंदर बड़ी ठंड थी, इस वजह से मैंने बाहर लेके आया इसको। तो बाहर लेके आया हूँ तो ये अभी इधर बिल्कुल रिलैक्स हो गया है। तो आज मौसम ये ठंडा है, इस वजह से। तो बाकी इसको मैंने बिस्किट दूध वगैरह खिला दिया है, अभी इसका पेट फुल हो गया है बिल्कुल। ये अभी रिलैक्स कर रहा है दोनों। तो माशाल्लाह से अब तो इसके बाकी आंखें चेक करो, माशाल्लाह से बड़े खूबसूरत आंखें दोनों की। तो पता नहीं किधर से आए मुझे नहीं पता। तो इधर सुबह गोदाम पे सोए हुए थे तो मैंने वगैरह दिया। माशाल्लाह से देखो किस तरह से लेट हुआ है, ये देखो बड़े प्यारे लग रहे हैं। तो बाकी इधर हम नस्वार बन रहे हैं, नस्वार भी दिखाएंगे आप लोगों को। तो माशाल्लाह से चेक कर सकते हो, ये इधर नस्वार बन रही है। बाकी इसका ये जो है आइटम पड़ा हुआ है, ये बड़ा मशीन पड़ा हुआ है। तो इधर ही बिजी होता है, क्योंकि इसलिए भी लोग नहीं आ रही आप लोगों के पास। तो हम इधर नस्वार में बिजी, फिर शाम को दुकान भी बिजी। तो माशाल्लाह से दूध डाला है, तो ये देख सकते हो ये अभी दूध पी रहा है। तो फैट फूल करके चला गया है, तो अब ये दूध पी रहा है। ये थोड़ा कमज़ोर सा है, वो थोड़ा सेहत में सही है। तो ये सुबह से दूध पी रहा है, वो तो सही फुल हो गया। ये देखो अभी साइड पे बैठ गया आराम से। तो ये अभी तक अपना पेट फुल कर रहा है। नवा से इसका फिर मूड बन रहा है, चलो चलो पी लो, अच्छा अच्छी बात है पी लो। तो ये अभी वो फुल हो गया है, अभी ये शुरू हो गया है। बस ये किस्सा है, होता जा रहा है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर हमारा वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना और वीडियो को शेयर करना। तो मेरे को इंशाल्लाह करने के लिए ज़्यादा